चम्मच अदरक का रस लें, 1 चम्मच शहद लें, दोनों को मिलाकर सुबह शाम चाट लें। इतना बड़ा फायदा करता है। खांसी में गला बैठ रहा हो उसमें 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच उसमें शहद डाल लें, दोनों को उंगली से मिलाएं, फिर इसको चम्मच से चाटें। अब ऊपर से पानी नहीं पिएं, बिना पानी पिए रुक जाइए और फिर एक खांसी को लाठियां मार दी गई, ये समझ लो खत्म।